चलो थोड़ी पिक्चर सेशन करते हैं। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज का मेरा व्लॉग है संडे का, जो कि काफ़ी क्वाइट, इट वाज सुपर अमेजिंग बट क्वाइट बिजी। सो नाउ हम दोनों रेडी हैं JBR बीच जाने के लिए। सो लेट्स गो विद अस। तो मेरे पास नहीं है जो शाम को सो गाइस अभी हम हैं JBR में। आई एम विद माई फ्रेंड राइट नाउ। और अभी हम ढूंढ रहे हैं यहाँ पे कोई ऐसी जगह जहाँ पे हमें चाय मिले और हम चाय पी, क्योंकि हमने सुबह से चाय नहीं पी है। ये लोग रूम में रहते थे, कैसे क्या था। फाइनली हमें मिल गया मैकडॉनल्ड्स, तो चले। सो हमें चाय मिल गई मैकडॉनल्ड्स पे। अभी हम बैठे हुए हैं एट JBR एंड वी आर हैविंग अ कप ऑफ टी। So after chai and our sweet tooth cravings are satisfied now, so अब हम जा रहे हैं JBR बीच की तरफ। JBR में बैठे हुए हैं and we are literally enjoying the sunset view of JBR। और इनको आज अपनी पिक्चर से फुर्सत नहीं है, क्योंकि ये आज शायद बहुत ज़्यादा तैयार हो गई है, इसलिए सो हमें बहुत मज़ा आ रहा है। और ऑल्दो वी नेवर स्पेंड दिस टाइप ऑफ संडेज यूजुअली, बट आज का संडे हम लोग बहुत टाइम बाद मिले हम दोनों, सो इसलिए वी थॉट टू गिव इट अ यूनिक एक्सपीरियंस एंड एंजॉय इट। नाउ लेट मी शो यू द ब्यूटीफुल JBR बीच व्यू। अब रात होने लगी है, सो इट्स टाइम टू गो बैक होम, क्योंकि कल से अब हमारे वही सब स्केड्यूल्स हैं, सो वी हैव टू प्रिपेयर फॉर दैट ऑल्सो। एज यू कैन सी ये जगह रात को भी बहुत हैपनिंग है एंड यू कैन एंजॉय विद योर फैमिली एंड फ्रेंड्स ओवर हियर। अब हमें वॉक करके थोड़ा रोड साइड जाना है बिकॉज ऑफ द ट्रैफिक। मेरे हस्बैंड अदर साइड पे वेट कर रहे हैं। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़।